ये है हाइट। ये देखिए पहले क्या हाइट थी और अब क्या हाइट हो गई। ये देखिए पहले उंगलियां टाइट जा रही थी और अब देखिए बिल्कुल आराम से। ये देखिए कितना गैप हो गया है। ये फ़र्क होता है एक छोटी सी प्रोसेस से, बस छोटी सी चीज़ से। हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका हमारे चैनल के कार लास्ट में एक बार फिर से। तो दोस्तों आज मैं आपको बताता हूँ इसकी जैसा हाइट है ना, ये बैक सस्पेंसन, जैसे बैक सस्पेंसन आपका डाउन हो जाता है ना काफ़ी चलने के बाद में, जो स्प्रिंग का टेम्पर डाउन होने के बाद, तो आपको इसकी हाइट कैसे बढ़ानी। यानी अगर आप जैसे मान ली 2-4 सवारी इसमें चलते हैं तो इसकी हाइट बढ़ाने का तरीका बता रहा हूँ मैं। यानी कि बैक सस्पेंसन है ना, उसे थोड़ा सा ऊंचा करने का। ये कार काफ़ी ज़्यादा डाउन हो चुकी है, तो इसमें यानी कि जो चेंज करेंगे ना, यानी इसकी हाइट बढ़ाएं। देखो मैं अभी तो आपको दिखा देता हूँ। देखो इसमें 4 उंगली काफ़ी टाइट जा रही है, अड़ रही है, मतलब मेरी उंगलियाँ बेंड खा रही है जब जाकर अंदर जा रही है। तो अभी देखो अभी इसके हाइट बढ़ाते हैं, और काफ़ी ईजी है, काफ़ी शॉर्ट तरीका है, आराम से बढ़ा सकते हैं आप भी। तो उसके लिए है ना कोई ज़्यादा कोई ख़ास चीज़ चाहिए नहीं। और ये प्रॉब्लम मैं बता दूं आपको दोस्तों, जैसे आपकी गाड़ी दच गिरती है ना दचकों में, तो भी देखो सिर्फ ये है ना कोयल पैड, ये कोयल पैड डालनी पड़ती है। बस ये दो पीछे की साइड, ये दोनों कोयल पैड डालनी है। इसमें कोयल पैड डाली है जो बिल्कुल पतली वाली है। अब हम इसमें थोड़ी हेवी वाली कोयल पैड डाल रहे हैं, जिससे इसकी हाइट बढ़ेगी। और ये दचके में इनमें काफ़ी जंप लेती है ना, वो उसमें भी काफ़ी इंक्रीज होगा मतलब गाड़ी का। तो अभी आपको दिखाता हूँ मैं, खोल लेते हैं पहले। ये देखिए दोस्तों, पहले इस तरह का टायर खोलना है, जेक लगा देना उस साइड, और टायर खोलना है। सिर्फ आपको पूरा बताऊंगा मैं, टायर खोलना है सिर्फ आपका व्हील पाने से जेक लगाकर। तो अभी टायर खोलने दो, फिर मैं आपको पूरा प्रोसेस बताऊंगा। आप घर पर भी कर सकते हैं, इजी है, काफ़ी इजी, कोई मैकेनिक की ज़रूरत नहीं है इसमें। तो ये देखो दोस्तों, टायर खोलने के बाद में आपको इस सिंगल शॉकर खोलना है बस। ये ऊपर का ये बोल्ट खोलना है। तो मैं वीडियो रोक रोक के बना रहा हूँ, बाकी दिखा पूरा रहा हूँ। देखो पहले ये बोल्ट खोलना है सबसे पहले टायर खोलने के बाद में। एक तो ये बोल्ट खोलना है, और एक पाइप का ये 12 नंबर बोल्ट खोलना है। एक तो 12 नंबर और एक 17 नंबर। आप खुद घर पर भी डाल सकते हैं आराम से। अभी ये बोल्ट खुल जाने दीजिए, फिर मैं आपको दिखाता हूँ तो कितना ईजी है। तो ये देखो दोस्तों, सिर्फ ये बोल्ट खोला है और ये 12 नंबर बोल्ट खोला है। सिर्फ ये 2 बोल्ट खोले हैं और कुछ नहीं, 2 बोल्ट। ये देखो ये पाइप ढीला करने का, फिर एक जने से यूँ पैर से यूँ दबवाना है आपको। देखो देखो एक बंदा ही लगा हटा लेगा, देखना। ये देखो ये इसने हटा ली, बस ये पैर से दबाई और ये स्प्रिंग को हटा दी और छोड़ दो, बस ये नीचे गिर गई, स्प्रिंग हट गई। अब देखो आपको दिखाता हूँ मैं कोयल पैड। देखो ये इसकी कोयल पैड है, ये देखो ये रही कोयल पैड। ये देखो ये कोयल पैड है, ये देखो कितनी पतली है ना। अब हम डालेंगे जो भी दिखाते हैं आपको। देखो पहले मैं निकाल लेता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों, इसके बीच का ये भी टूट रहा था, हम ये भी चेंज कर रहे हैं। ये देखिए अब इन चीज़ों से पता क्या परेशानी आती है दोस्तों, पीछे से गाड़ी जैसे वेट हो जाता है तो यहाँ अड़ने लग जाता है टायर, इसमें आवाज़ आती है घट घट काफ़ी तेज़ तेज़। और फिर जैसे गाड़ी ऐसा लगता है पीछे से बिल्कुल दब के चल रही हो, मतलब यानी ज़्यादा सवारी बैठ जाती है, मतलब 2 या 3 जो इसी नॉर्मल सवारी होती है, नॉर्मल में परेशान करती है। तो ये देखिए ये इसकी कोयल पैड है और हम डाल रहे हैं ये देखिए, यानी कितनी हाइट इंक्रीज होगी आप खुद आइडिया लगा सकते हैं। ये देख लीजिए, ये देखिए कितना फ़र्क पड़ेगा। हाँ देखो ये लगा रहे हैं आप, बस इसे यूँ लगाया और ये घुमाया, बस। ये देखिए दोस्तों ये कितना इजी है, इसमें कोई टूल की ज़रूरत नहीं पड़ी। इसको यूँ बस ग्रीस लगाया और यूँ घुमा दिया। ये देखिए अब ये निकलेगा नहीं, अभी यहाँ पे परमानेंट फिक्स हो गया। और इसी तरह कोयल पैड लगे, ये देखो कितना ईजी है। यहाँ पे लगाओ, देखो कोयल पैड, देखो ये ली और यूँ लगाई और ये इसमें बिठाई, और देखो स्प्रिंग, ये स्प्रिंग लगाई। आप खुद घर पर लगा सकते हैं दोस्तों, यूजुअली काफ़ी इजी है। ये देखो ये स्प्रिंग इन्होंने यूँ लगा दी ना, अब देखो बस अब सिर्फ दबाना बाकी। तो मैं क्या करूँगा, इसको यहाँ से पैर से दबाऊंगा और ये स्प्रिंग बैठ जाएगी आराम से। ये देखो मैं दबा रहा हूँ और छोड़ो। ये देखो दोस्तों पूरी 5 मिनट भी नहीं लगी हमें, देख लो आप, ये देख सकते हैं। और ये लग गई। तो अभी रुको, देखो अभी ये बिल्कुल इसमें फिक्स कर रहे हैं ना ये ग्रुप में, बस और कुछ नहीं। तो अभी ये लग गई, अभी इसको बस फिक्स कर रहे हैं भाई, ये ग्रुपों में फिक्स कर रहे हैं बस। तो रुको मैं थोड़ी सी दाब के फिक्स करवा देता हूँ। तो ये देखिए दोस्तों कितना ईजुअली लग गई है, ये देखो बिल्कुल
अब कुछ भी नहीं करना, सिर्फ ये शॉकर का बोल्ट लगाना और ये बोल्ट लगाना और गाड़ी कस देनी। 5 मिनट भी नहीं लगी पूरी, ये देख लो दोस्तों। तो चलो निकलो बाहर, कसो ये बोल्ट लटकाओ। तो ये देखिए ये कस रहा है। अभी कसने के बाद मैं आपको दिखाऊंगा, देखो मैं कितना फ़र्क पड़ा है बस। तो ये देखिए दोस्तों, अब कोयल पेड़ लगाने के बाद में फ़र्क देखिए आप, कितना गैप आ गया। पहले भींच कर देनी पड़ रही थी यूँ, अब देखिए आप फ़र्क, कितना गैप हो गया गाड़ी में। ये देखिए टायर को और इसके बीच में कितना गैप आ गया, कितनी हाइट बढ़ गई इसकी। पहले टाइट जा रही थी, यानी हाथ जा ही नहीं रहा था, मतलब बैंड आ रही थी उंगलियों में जब जाके अंदर जा रहा था। लेकिन अब देखिए फ़र्क, इतना गैप आ गया इसमें। ये देखिए ये फ़र्क है इसमें। तो दोस्तों जैसे कि आपने देखा ये वीडियो में जो मैंने दिखाया है ना, ये यानी कोयल पैड चेंज करना इतना फ़ायदेमंद है। अब इस चीज़ से मैं बताता हूँ आपको, देखो आपको मैकेनिक किस तरीके से यानी चीट करते हैं। आप लोग जाएंगे, आप बोलेंगे भैया मेरी गाड़ी पीछे से अजीब से यानी गिरती है, गाड़ी लेटती है पीछे से और आवाज़ आती है, यानी कोई गहरे गड्ढे में गिर जाए या जम कूद जाए गाड़ी तो पीछे से एकदम बॉडी अड़ती है, ये सब प्रॉब्लम होती है ना। तो आप जाते हैं मैकेनिक क्या बोलेगा, सर इसकी स्प्रिंग का टेम्पर ख़त्म हो गया भाई। यानी मान लीजिए आपकी गाड़ी 5 साल पुरानी है, तो 5 साल में जाहिर सी बात है स्प्रिंग का हल्का बहुत तो डाउन होएगी स्प्रिंग, पर इसका मतलब ये नहीं वो ख़त्म भी हो गई। पर अगर मान लीजिए जैसे वो मैकेनिक क्या करेगा, स्प्रिंग भी चेंज करेगा, पीछे की कैंचियों की भूसे भी हटा देगा और कोयल पेड़ भी डाल देगा और फिर आपको गाड़ी देगा, यानी कि आराम से आपसे यानी कि 10 यानी 8-10 हज़ार रुपये के आसपास आपको बिल दे देगा, कैंची वेंची और बहुत सारी चीज़ें चेंज कर और फिर आपको बोलेगा अब चला के देखो, तो भी ठीक हो रही है गाड़ी। और अगर आप यही कोयल पेड़ बाज़ार से खरीदे और घर पर खुद ही डाल लेना, तो आपके मैं कह रहा हूँ ना दोस्तों, खींच कर 500 रुपये का खर्चा आएगा बस, और आपकी गाड़ी वही है ना फिर से 5 साल के लिए तैयार है। सिर्फ एक बार ये कोयल पेड़ डालने पे फिर से 5 साल के लिए आपका बैक सस्पेंसर फिर से बढ़िया हाइट में और फिर से बढ़िया तरीके से तैयार है। तो इसीलिए बोलता हूँ दोस्तों, छोटा प्रोसेस है ना, मैं इसीलिए बोलता हूँ कि चेक करना चाहिए मैकेनिक लाइन में, क्योंकि मेरे को काफ़ी टाइम हो गया, मैं बच्चा था ना, मैं छोटा यानी काफ़ी कम एज में मैं इस लाइन में आ गया था। आज मैं इस लाइन में आया मेरे को यानी कि मैं आज मेरी 31 साल की एज हो गई है, लगता नहीं हूँ खैर, लेकिन मैंने हमेशा एक चीज़ देखी भाई, छोटा प्रोसेस हमेशा नज़र आया मेरे को, इसीलिए मैंने ये यूट्यूब को बताना चालू किया है कि छोटा प्रोसेस जरूर चेक करें मैकेनिक लाइन में। और ऐसी ही मैकेनिकल नॉलेज जो मैं हमेशा अपलोड करता रहता हूँ जो पब्लिक प्रॉफिट की होती है। सो मिलते हैं, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो बेहतरीन होगी और आपके फ़ायदे की होगी, इसलिए सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, क्योंकि आगे भी मैं ऐसी ही मैकेनिकल नॉलेज डालता रहूँगा जो पब्लिक प्रॉफिट की होगी और छोटी छोटी और बड़ी से बड़ी होगी, तो इससे आप लोगों को कोई ना कोई फ़ायदा होगा। तो सब्सक्राइब जरूर कर ले दोस्तों, और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में जो बेहतरीन होगी और आपके फ़ायदे की होगी। तो इस तरीके से आप दोनों साइड की डाल सकते हैं, ध्यान रखना बस, सेम प्रोसेस है दोनों का और आपका सस्पेंसर बढ़िया हो जाएगा। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग वीडियो।